हेलो फ्रेंड्स, मैं स्मार्ट कुक चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। मेरा नाम मनीषा है और आज मैं हरी प्याज से कढ़ी बना करके दिखाऊंगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे लाइक करें और सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। और मुझसे कोई गलती हो जाए या फिर अच्छा लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मिनट के लिए इसे पकाएंगे। ढक के तैयार कर लेती हूँ। छाछ में एक बड़ा चमचा बेसन घोल लिया है मैंने। इसको उघाड़ते हैं। अब इस घोल को चलाते हुए मैं इसमें डालूंगी। इसलिए इसको एक साथ चलाना है। जब तक एक उबाल ना आ जाए तब तक चलाना है। उबाल आने के बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। 1 चम्मच मिर्ची पाउडर, नमक, लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने पहले से ही तैयार करके रखा है, वो डालेंगे। ये बहुत ज़रूरी है। कढ़ी हो या फिर कोई भी ऐसी सब्जी हो जिसको खट्टा की बनाई जाती हो, इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ज़रूर डाला जाता है। उससे अच्छा टेस्ट बढ़ता है। इसलिए मैंने इसमें भी डाला है और हर सब्जी में डालती हूँ। डाला है मैंने, सेहत के लिए भी अच्छी होती है, गैस वगैरह नहीं बनने देती है। तो मैंने अजवाइन का ही छौंक दिया है। तो छौंकन के बाद मेरी कढ़ी तैयार है। हमारा छौंकन लग गया है, कढ़ी तैयार हो गई है। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. देख सकते हैं मेरी कढ़ी कितनी अच्छी लग रही है। ग्रीन प्याज से बनाई है मैंने, बहुत ही टेस्टी लगती है। और आप भी अपने घर पे ट्राई करें और मुझे बताएं कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। तो अगली वीडियो में मिलेंगे। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।